हेलो दोस्तों, हमारे पास एक बेस ट्यूब कैंप आया हुआ है और इस एम्प में प्रॉब्लम ये हो रही है कि ये इसमें लाइट लूट सब ओके आ रही है। बस ये जब चल रही है तो या तो ये डायरेक्ट हो जा रही है या फिर बेस बूं बूं वैसा ही कर रहा है, बस फटाफटा सा बेस निकाल रहा है। तो ये सब चेक करने पे हमारा बिल्कुल ठीक था, पर यहाँ पे देख सकते हैं एक रेजिस्टेंस जला हुआ है। इसके साथ 2-3 और चीज़ें यहाँ पे ख़राब है, तो इसको बदलेंगे और फिर देखते हैं क्या बनता है।